आपने पुराने कार्टून तो देखे होंगे, लेकिन क्या आपको पता है उस ज़माने में जब ना कोई हार्डवेयर ना कोई सॉफ्टवेयर होता था और ना ही कोई ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट होते थे, तब आखिर वो उन सीन्स के लिए आवाज़ कैसे बनाते थे? हमारे कार्टून जो हम देखते थे फिर उनमें साउंड कैसे क्रिएट किया जाता था? अगर आपको नहीं पता तो इस वीडियो में देखिए। रुको जरा, सबर करो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कुछ कहना हो तो कमेंट करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। ऐसी ही आने वाली और वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।